जय हिंद दोस्तों। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर जिसका नाम है बेरोज़गार हूँ, और वो चैनल जो ढूंढ कर लाता है आपके लिए रोज़गार की खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो आपने जो थंबनेल से देख ही लिया होगा कि एयरफोर्स एलडीसी जो ग्रुप सी की रिक्रूटमेंट आई थी, उसका टाइपिंग टेस्ट, उसके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं सुब्रतो पार्क के वेस्टर्न एयर कमांड एयरफोर्स सेंट्रल अकाउंट ऑफिस के। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं कि मेरा एडमिट कार्ड आ चुका है। ये देखिए, इस पर लिखा हुआ है एयरफोर्स। कहाँ से आया है? एयरफोर्स सेंट्रल अकाउंट ऑफिस। तो इसको चलिए बाहर निकालते हैं। तो ये देखिए, ये रहा हमारा एडमिट कार्ड। कॉल लेटर फॉर टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ एलडीसी एट अफकाओ AFCAO। चलिए आगे बढ़ते हैं। वेन्यू आप देख सकते हैं वही सेम है, जो रिटन का वेन्यू था वही टाइपिंग का भी वेन्यू है। एयरफोर्स सेंट्रल अकाउंट्स ऑफिस, सुब्रतो पार्क, न्यू दिल्ली। एंट्रेंस थ्रू ऑडिटोरियम गेट ओनली। जहाँ से आपने रिटन के लिए एंट्री की थी तो वहीं से आपको एंट्री करनी है। और तारीख देख लीजिए 28 जनवरी 2025। टेस्ट का टाइम जो है आपका सुबह 9 बजे का होगा। रिपोर्टिंग आपकी 7:30 बजे की हो जानी चाहिए, क्योंकि उसमें देखिए नीचे पॉइंट लिखा हुआ, फेलियर टू रिपोर्ट फॉर टाइपिंग टेस्ट ऑन द स्टिपुलेटेड डेट एंड टाइम विल रिजल्ट इन कैंसिलेशन ऑफ कैंडिडेचर। तो भाई लोग और बहनों लोग, जो जिन का हो गया है तो बढ़िया अपना तैयारी करते हुए टाइम से पहुंच जाएं, रिस्क बिल्कुल भी ना लें। और उसके नीचे आप देख सकते हैं टाइपिंग टेस्ट विल बी क्वालिफाइंग, वो सब बातें फलाना दिमाग का। मेन जो बातें हैं वो नीचे लिखी हुई हैं कि आपको अपने साथ इस कॉल लेटर के साथ क्या क्या लाना है, डॉक्यूमेंट्स लाने हैं इन ओरिजिनल। क्या? एक आपका आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट जो भी हो जाए, वोटर ID कार्ड, DL मतलब ड्राइविंग लाइसेंस, आधार कार्ड, पैन कार्ड, पासपोर्ट, कुछ भी। एक आपको चाहिए आपका ID कार्ड। उसके बाद दूसरे में क्या आता है, आपकी सर्टिफिकेट्स ऑफ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, कि आपका हाई स्कूल, ठीक है, हाई स्कूल की मार्कशीट। उसके बाद आपका इंटर की मार्कशीट, पासिंग सर्टिफिकेट। अगर कुछ एक्स्ट्रा लगाया हुआ जैसे ग्रेजुएशन की आपने भेजी थी, और वो सब आपको लेके जाना है। जब आपने अप्लाई किया था उस समय जो जो आपने भेजा था वो सब आपको लेके जाना, वो तो लेके ही जाना है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट जो कि 10th की मार्कशीट होती वही चल जाता है। अगर आप किसी रिजर्वेशन की जुगाड़ में है, जुगाड़ में क्या मतलब, अगर आप उसके लाभार्थी हैं तो आप बिल्कुल ले जाएं, ST SC OBC EWS। उसके बाद बस ये मेन 4 चीज़ें ही हैं। वो मेन क्या, जिसके लिए जो है नीचे वाली भी हो सकती हैं, जैसे डिस्चार्ज बुक। अगर कोई एक्स सर्विस मैन है तो उसको डिस्चार्ज बुक चाहिए। NOC, अगर वो अभी सर्विस में है तो NOC चाहिए। अगर कोई डिसेबल है तो उसको वो उसका सर्टिफिकेट चाहिए। अगर आपका कोई एक्सपीरियंस है तो वो आप सर्टिफिकेट ले जाएं। बस बाकी इतनी बातें लिखी हैं, और पीछे तो कुछ नहीं है। पीछे क्या है, फाइनल रिजल्ट आपका कब दिखाया जाएगा? हाँ, ये तो हमने देखा ही नहीं था। फाइनल रिजल्ट विल बी डिस्प्लेड आउटसाइड एट ऑडिटोरियम गेट एंड RTR गेट। और आपका रिजल्ट जो है वो indianairforce.nic.in की वेबसाइट पर भी 14 फरवरी, समझ रहे हो कितना बेहतरीन दिन दिया है भाई लोग। ये तारीख याद रखना, 14 फरवरी को रिजल्ट आएगा। और 14 फरवरी को ही अगर रिजल्ट बढ़िया आ गया जिसका, उसकी तो पक्की हो जाएगी। बाकी फिर अगले के लिए तैयारी करना। आपको TA DA कुछ नहीं मिलेगा इसके लिए, अपने खुद के उस पे आना है, वे पे। चलिए फिर मिलते हैं बाकी 28 जनवरी 2025 को। बाकी जो अगर कोई क्वेरी हो, क्वेश्चन हो तो अपना कमेंट कर दें।
बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लें भाई लोग प्लीज़। और धन्यवाद, मिलते हैं फिर 28 जनवरी को।